दोस्तों ये कौन सा रोड है, जल्दी जल्दी बताओ। क्या आप इस रोड पे आए हो? बताओ बताओ कौन सा रोड है, जल्दी बताओ रे बाबा कौन सा रोड है। जल्दी बताओ कौन सा रोड है। देखो क्या पेड़ है, वाह भाई वाह। पर ये तो बताओ ये रोड कौन सा है, क्या कोई बताएगा? ये कोई है जो मुझे बताएगा ये कौन सा रोड है? ये देखो बहुत सुंदर गार्डन, एक बार पे गया था। ये देखो गाड़ी खड़ी है, बताओ बताओ कौन सा रोड है। नगर के लोगों जल्दी बताओ ये कौन सा राजमहल जैसा बंगला है भाई। ऐसे ही है कि गोल्डन बंगला कैसे हो गया? हाँ भाई, मैंने पहली बार देखा ऐसा बंगला। गोल्डन टेम्पल है। टेम्पल टेम्पल वास्तव में, वाह भाई वाह। पीछे से तो पतड़ा वाला दिख रहा है। ये जबरदस्त बंगला दिख रहा है। बताओ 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 दोस्तों कौन सा जोड़ है ये, जल्दी बताओ। ये स्लिप ग्राम। ये जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ दोस्तों कौन सा रोड है। ये स्लिप ग्राम है। ये कौन सा रोड है, ये कौन सा गेट है, कौन सा गेट है, कौन सा गेट है। बहुत ही खतरनाक दिख रहा है तो। जल्दी बताओ कौन सा रोड है बाबा, बता दो रे। ओ अभी तो रामपुर की यात्रा करते हैं। ये देखो बहुत ही जानदार होटल। बताओ रे बताओ रे बताओ रे बताओ रे कौन सा रोड है बाबा। इधर देखा क्या तुमने, कभी गाड़ी खड़ी की होगी, सही तरह से याद करो, याद आया होगा तुमको। ये पूरा पार्किंग की जगह, जब मेला होता है तब पार्किंग लगानी पड़ती है। याद कर लो रे बाबा, बहुत काजू पिस्ते नहीं खाते क्या? लिखो तो सही कौन सा रोड है, लिखो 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 जल्दी लिखो जल्दी लिखो जल्दी लिखो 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 लिखो। बताओ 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 कौन सा रोड है, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ रे बाबा कौन सा रोड है। टिन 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 टिन। बताओ बताओ, अरे जल्दी बताओ भैया कौन सा रोड है। लेट हो जाओगे फिर कुछ समझ नहीं पाओगे। बताओ बताओ ये कौन सा रोड है, बताओ बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। टिन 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 टिन। जल्दी बताओ रे बाबा कौन सा रोड है। टेम्पो चल रही, गाड़ियाँ चल रही, कौन सा रोड है।